अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, क्या हाल चाल है। उम्मीद करता हूँ कि आप सब ठीक खैरियत से होंगे। मैं भी अल्हम्दुलिल्लाह ठीक ठाक हूँ। मैं हूँ आपका मेज़बान अरसलान चौहान। तो आइए आज का व्लॉग करते हैं मोबाइल से। मैं न्यू मोबाइल लेने आया हूँ आज किंगरा में अली भाई की दुकान से। तो देखें आप पसंद करते हैं कौन सा मोबाइल लेना चाहिए जो अच्छा है, जिसकी रैम भी अच्छी हो, मेमोरी भी अच्छी हो और रिज़ल्ट भी अच्छा हो कैमरे का। क्योंकि आजकल ज़्यादातर लोग वो मोबाइल पसंद करते हैं जिसकी रैम ज़्यादा हो और मेमोरी भी ठीक हो और रिज़ल्ट अच्छा हो। तो मैं आया हूँ आज आपके लिए वीडियो बनाने के लिए और न्यू मोबाइल लेना है कोई। तो जो मोबाइल मुझे पसंद आएगा वो लेना है जिसका रिज़ल्ट अच्छा हो। आइए पूछते हैं अली भाई से कौन सा मोबाइल अच्छा रहेगा। अस्सलाम वालेकुम अली भाई, क्या हाल चाल है। ठीक ठाक, अल्लाह आसान। जी अली भाई, कोई मोबाइल अच्छा सा दिखाएं जिसका रिज़ल्ट भी अच्छा हो और रैम भी ठीक हो, मेमोरी के लिहाज से भी ठीक हो। इसमें दिखाएं ओप्पो में या इसमें स्पार्क है, नोकिया भी है, इन्फिनिक्स भी है। अली भाई जो न्यू मॉडल आया है, जो न्यू कंपनी ने लॉन्च किया वो दिखाएं। ओप्पो पुराना मॉडल हो गया, जो न्यू आजकल मोबाइल चल रहे हैं ज़्यादातर। ये देख लें, 3GB 32 है। ये अच्छा ये कौन सा टेक्नो का? ये स्पार्क है, सबसे ज़्यादा यही चल रहा है। ठीक है, तो 3GB 32GB है। 3GB 32GB ये ब्लू कलर का है। अब 13 माह की वारंटी है। 13 माह इसकी वारंटी है। देखें फ्रेंड्स, ये वाला मोबाइल अच्छा है, मुझे ये वाला पसंद आया। तो उम्मीद करता हूँ कि आपको भी ये वाला मोबाइल पसंद आया होगा। 16,000 प्राइस तो है। इसकी प्राइस क्या है? 16,000। ये 16,000 रुपये का, ये 16,000 इसकी प्राइस है। तो आपने भी लेना हो तो किंगरा में यूबीएल बैंक की बैक साइड पे दुकान है अली मोबाइल सेंटर किंगरा। तो आप भी ले सकते हैं, बहुत अच्छा मोबाइल है। तो मेरे एक दोस्त ने लिया था, मैं उससे पूछ कर आया हूँ। तो आज ये मैं न्यू मोबाइल लिया। तो ये अब हम इसको ओपन करते हैं और देखते हैं किस तरह की शेप है इसकी और क्या क्या है इसमें। जी फ्रेंड्स, ये है माशाल्लाह मोबाइल का कलर, ब्लू कलर का। ये इसकी बैक साइड है, ये देख सकते हैं आप करीब से, और ये फ्रंट साइड है। तो ये कवर है इसका। जी ऑन हो गया। ये चार्जर है इसका और ये ओरिजिनल हैंड फ्री है इसमें। तो ये इसकी पिन है, देख सकते हैं आप। जी फ्रेंड्स, ये थी हमारी आज की वीडियो। मैं आया था न्यू मोबाइल लेने, तो आपने देखा मोबाइल मैंने ले लिया। तो इंशाल्लाह अब ये मैं मोबाइल इस्तेमाल करूँगा। तो आपको कैसी लगी हमारी वीडियो? उम्मीद करता हूँ कि आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी होगी। तो फ्रेंड्स, अगर मेरी वीडियो अच्छी लगी होगी तो आप मेरा चैनल लाइक है, सब्सक्राइब कर लें और साथ बेल आइकन के बटन को दबा लें। ओके फ्रेंड्स, अल्लाह हाफ़िज़। अब आपसे मुलाकात होगी अगली वीडियो।